नमस्कार दर्शक बंधु मिस्टर सुधांशु भाई यूट्यूब चैनल को आपको स्वागत। जदि भिडियोटी आपको भल लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करदे। आज आम गुंडीचा घाटी बुलिया आसचु। देखो फाइनाली आम गुंडीचा घाटी जलप्रपात हरिचंदनपुर ठार पहुँची जाइए। देखो ये बोर्ड लिखाई एठाक प्रतिदिन हजार हजार दर्शक देखा आसती जलप्रपात को। आम बर्तमान गुंडीचा घाटी जलप्रपात उपर ब्रिज उपर अच्छु। देखो ये परिवेश खूब शांत आउ बहुत जंगल परिपूर्ण। देखो ये जगह बहुत सुंदर और बहुत मनोरम। गुंडीचा घाटी जलप्रपात गोटे शाखा बाटे प्रवाहित होती। एठार वर्षा दिने जल पूरा फुल होता है। पत्थर गछ गुड़िक पानी देखा जाए एत पानी थाए। एटा शीत दिन होइथिबार पानी कमी जाइए। वाओ एकर साइड देखो कबड़ी पानी गुड़िक पड़ुची। तल साइड रे बहुत लोक अच्छा देखिपारे आपण मैंने।